بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين قل لا أسألكم عليه أجرا المودة في القربى وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإترة أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا حتى يرد علي الحوض وقال الإمام الحسين عليه السلام إني لم أخرج أشرا ولا بترا ولا مفسدا ولا ظالما إنما خرجت لطلب إصلاح في أمة جدي رسول الله أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وسير بسيرة جدي رسول الله وأبي علي بن أبي طالب صلى الله عليه وسلم التماس سورة فاتحہ کی تمام مومن و مومنات کے لیے تمام علماء کرام مراجع اعظم تمام شہداء ملت کے لیے ہم سب کے آبا اجداد اور عائزہ اور رشتہ داروں کے لیے اور خصوصاً توفیق حسین ابن رستم علی کے جنہیں لاہور میں مولا امیر المومنین کے نعرے کی آواز بلند کرنے کے جرم میں محرم سے پہلے غدیر کے ایام کے آس پاس قتل کیا تھا ان کے درجات کی بلندی کے لیے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین خداوند تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں ان لوگوں میں سے قرار دیا کہ جو اشرف الانبیاء کی رسالت کی اجرت کو مودت قربہ کے ذریعے سے ادا کرتے ہیں اور ہم ہی ان لوگوں میں سے ہیں کہ جن کے پاس دین پراپر وے میں ہے کیونکہ ہم نے اشرف الانبیاء کے دین کو لیا ہے رسالت کی اجرت کو ادا کر کے جس طرح سے انسان بغیر اجرت کے کسی چیز کا مالک نہیں بنتا بالکل اسی طریقے سے مسلمان اس وقت بنے گا جب اشرف الانبیاء کی آل سے مودت کرے گا اور پھر اشرف الانبیاء نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان دو گرہ قدر چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں ایک کتاب خدا دوسرے میرے اہل بیت کبھی قرآن پہ ظلم ہوا کبھی اہل بیت پہ ظلم ہوا اور اب ضرورت ہے کہ امام حسین ایک بڑی قربانی دیں تو میں جب مدینہ سے نکلے تو ارشاد فرمایا کہ میں اکڑ تکبر فساد یا ظلم کے لیے مدینہ سے نہیں نکلا میں صرف اور صرف اپنے جد رسول اللہ کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں میں چاہتا ہوں کہ امر بالمعروف کروں نہیں علی المنکر کروں اپنے جد رسول اللہ اور اپنے والد علی ابن ابی طالب کی سیرت پر عمل کروں کسی بھی نبی نے کبھی بھی کچھ نہیں مانگا اور وجہ یہ ہے کہ کوئی نبی اپنی رسالت کی اجرت مانگ بھی نہیں سکتے تھے کیونکہ رسالت بہت عظیم چیز ہے لیکن اب آپ کو تعجب ہوگا کہ ہم نے عرض کیا کہ کبھی بھی کسی بھی نبی نے کچھ بھی نہیں مانگا کیوں نہیں مانگا کیونکہ رسالت بہت عظیم ہے تو سوال یہ پیدا ہوگا اب کہ آپ کے ذہن میں آنا چاہیے کہ اگر رسالت اتنی عظیم تھی ان انبیاء کی کہ وہ بھی کچھ نہیں مانگ سکتے تھے تو اشرف الانبیاء نے کیوں مانگا کیونکہ ہم نے عرض کیا کہ رسالت اتنی عظیم ہے کہ کسی بھی نبی نے کبھی کچھ نہیں مانگا اپنی رسالت کے عوض
जब उनकी रिसालत अजीम है और उन्होंने कुछ नहीं मांगा, तो उनकी रिसालत से जो सबसे ज्यादा अजीम रिसालत है वो तो अशरफुल अंबिया की है, उन्होंने क्यों मांग लिया फिर? तो पहला जवाब तो यह है कि ये मांग सकते थे और वो मांग नहीं सकते थे। वो क्यों नहीं मांग सकते थे? क्योंकि उनकी रिसालत की उजरत ही कुछ नहीं थी। तो यहां से समझ में आया कि अशरफुल अंबिया को अल्लाह सुबहानहु व ताला ने मांगने का हुक्म दिया, क्योंकि एक कीमत हो सकती थी कि जो कोई भी नबी की उम्मत अदा नहीं कर सकती थी, और वो कीमत थी आखिर नबी की आल से मवद्दत। और मवद्दत के बारे में ये जहन में रहे कि इस आल से मवद्दत इतनी अजीम चीज़ है कि इससे बढ़कर कोई भी चीज़ नहीं है। अगर किसी की आल की मवद्दत इतनी अजीम होती तो वो अंबिया भी रिसालत की उजरत बेहुक्म खुदावन तबारक व ताला मांग लेते। लिहाजा ना अंबिया मांग सकते थे क्योंकि कोई कीमत नहीं थी, ना उनकी उम्मत अपने अंबिया की रिसालत की कीमत को अदा कर सकती क्योंकि उनके पास वो इतनी अजीम चीज़ नहीं थी। बस ये अजीम चीज़ क्या है? हमारे जल्दी में कह देते हैं अहले बैत। ना, अहले बैत और हमारे दरमियान जो मोहब्बत का रिश्ता है, इस मोहब्बत के रिश्ते को खुलकर इजहार के साथ जाहिर करना, ये इस एक आदमी की जानिब से और फिर आपकी जानिब से, फिर आपकी जानिब से, हर एक एक आदमी की जानिब से अशरफुल अंबिया की बारगाह अकदस में उनकी रिसालत की कीमत है, हर हर शख्स की जानिब से। अब अगर कोई मवद्दत नहीं करता तो वो बज़ाहिर मुसलमान है। बज़ाहिर मुसलमान से क्या मुराद? यानी मुनाफिक है अगर मोहब्बत नहीं करता। काफिर में और मुनाफिक में फ़र्क क्या है? कि उसके काफिर के अहकाम है, खाने में, पीने में, निकाह में, कफन में, दफन में। मुनाफिक क्या है? कि ज़ाहिरन मुसलमान है, अंदर से काफिर है। बाज़ दफ़ा लोग कहते हैं कि जी अशरफुल अंबिया लोगों के साथ बैठते थे, इसका मतलब कोई तो क्वालिटी होगी, तो सारे मुनाफिकीन के साथ बैठते थे। मुनाफिकीन के नमाज जनाजा भी पढ़ाएं। तो मुनाफिक काफिर नहीं होते, याद रखें, काफिर से बदतर होते हैं। जिस तरह से गाड़ी अगर आपके किसी जंक यार्ड में पड़ी हो तो कोई बॉयलर को आप क्या कहेंगे? बॉयलर है। गाड़ी को क्या कहेंगे? जंक यार्ड में गाड़ी पड़ी अगर हो, ना उसमें फ्यूल पंप हो, ना उसमें फ्यूल हो, ना उसमें टायर हो, ना उसके अंदर इंजन हो, उसे कहेंगे क्या? बिलाखिर गाड़ी है। लेकिन ये जो गाड़ी है और वो जो चलने वाली गाड़ी है, दोनों बराबर हैं। ये जो गाड़ी चलने वाली है ये आपको मंजिल तक ले जाएगी। वो जो जंक यार्ड में पड़ी हुई जंक कार है ना, वो है तो कार, लेकिन वो आपको ले जा कहीं नहीं सकती। बस वो इस्लाम कि जिसमें अहले बैत की मवद्दत हो वो जन्नत तक ले जाएगा, और वो इस्लाम कि जिसमें अहले बैत की मवद्दत का जलवा ना नजर आ रहा हो, याद रखें, वो जंक यार्ड की गाड़ी की तरह से मुनाफिक कार है, वो जन्नत नहीं ले जा सकती आपको, वो कचरा है। है कार, है सब मुसलमान, लेकिन असल मुसलमान वो है कि जो रसूल की आल से मोहब्बत नहीं, मोहब्बत का इजहार करे। सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो बाज़ दफा आए मवद्दत में तर्जुमे में या उसको डिस्कस करते में कह देते हैं कि अहले बैत अजर रिसालत है। नहीं, अहले बैत से जो मोहब्बत है वो हर आदमी की जानिब से अजर रिसालत है। अहले बैत बहुत बुलंद है, उनसे मोहब्बत अजर रिसालत है। अब आप सोचें, जिनसे मोहब्बत अजर रिसालत हो वो खुद कितने बुलंद होंगे? और वो इतने बुलंद हैं कि अशरफुल अंबिया ने फरमाया, अना व अलीयुन मिन नूरिन वाहिद, अलीयुन मिन्नी व अना मिनहु, फातिमा तो मिन्नी व अना मिनहा, हसन उन मिन्नी व अना मिनहु, हुसैन उन मिन्नी व अना मिनहु, इन्नहुम मिन्नी अना मिनहु, लहमुहुम लहमी व दमुहुम दमी, इनका खून मेरा खून। ये अहले बैत है।
और इनसे मवद्दत अशरफुल अंबिया की रिसालत की उजरत है कि जो अल्हम्दुलिल्लाह अदा कर रहे हैं। ये सया कपड़े, ये अलम, ये ताबूत, ये गिरिया, ये मातम, ये सोज, ये सलाम, ये नोहा, ये मरसिया, ये मजलिस में चांदनियाँ बिछाना, ये झाड़ू लगाना, ये फर्श करना, कोई भी काम, ये जो पार्किंग में खड़े हैं सब, ये सब अजर रिसालत है। और दो तीन दिन पहले मैंने तवज्जो दिलाई कि अमेरिका में इस्लामिक सेंटर ऑफ नेपरविल में जो हुआ था, तो देखें तवज्जो दिलाई जाती है, ज़ाहिरन हमने इसका बनाया आगे किया, ये नहीं कि हमने कमाल कर दिया। ये हम बताना चाह रहे हैं कि कोई भी आदमी काम करे, काम होना चाहिए, समथिंग इज़ बेटर देन नथिंग। काम करें, आगे बढ़ें और कभी अपने आप को अंडर एस्टिमेट ना करें। हमारे लिए इतना काफ़ी है कि अल्लाह रसूल और आइम्मा के लिए काम करना चाह रहे हैं, बस ये काम काफ़ी है, यही हमारा हिसाब, इसी में हमारा हिसाब होगा, इसी में हमारा किताब होगा, यही हमारी जिम्मेदारी है। अगर इस काम को बढ़ना होगा बढ़ेगा, नहीं बढ़ना होगा नहीं बढ़ेगा, लोगों को हिदायत पानी होगी पाएंगे, नहीं पानी होगी नहीं पाएंगे, हमने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी। हमारा फोकस होना चाहिए अपनी जिम्मेदारी को पूरा करना। कभी ये नहीं देखना चाहिए कि क्या होगा, होगा जो होगा वो अल्लाह करेगा। और फिर मैं अर्ज करूं, कभी अंडर एस्टिमेट ना करें। हम अहले बैत के लिए काम कर रहे हैं, ये सबसे बड़ी चीज है, अंडर एस्टिमेट कैसा करना। तो बाज़ दफा कह दिया जाता है कि अहले बैत रिसालत की उजरत ने वो हमने वाजे कर दिया। हदीस किसा का एक तर्जुमा है कि जब हम तर्जुमा करते हैं, इन्निसल मुल्लमन सालमहुम, इन्निसल मुल्लमन सालमकुम वहरमुल्लमन हारबकुम, तो आम तौर पे इसका तर्जुमा क्या किया जाता है कि मैं जंग करूंगा उससे जिन्होंने तुमसे जंग की, मेरी सुलह आश्ती है मोहब्बत उसके साथ जो तुम्हारे साथ करे। तो ये तर्जुमा कर दिया जाता है, लेकिन ये अशरफुल अंबिया के कौल के मुताबिक नहीं है। इसमें ज़्यादा फसाहत व बलागत है, और इस तर्जुमे में वो फसाहत व बलागत नहीं है कि मैं जंग करूंगा, नहीं। अब यहां पर हम तवज्जो दिलाएं कि ये कहने वाले कौन हैं, अशरफुल अंबिया। अशरफुल अंबिया के लिए अल्लाह सुभानहू व तआला ने क्या फरमाया है, वमा अरसलनाका इल्ला, कि वो रहमतुलिल आलमीन है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुलिल आलमीन, वो आलमीन के लिए रहमत है। अब आलमीन जो है उसकी हद हदूद नहीं है, याद रखें। मार्फत खुदावंद तबारक व तआला के लिए जितने भी ये सब्जेक्ट हैं, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, जियोलॉजी हो, बॉटनी हो, बायोलॉजी हो, ये सब मार्फत खुदा के हैं, याद रखें। इसमें जो बर्बादी लगती है वो जब लगती है कि जब इसको पास करने की नीयत से और रटने की नीयत से सब्जेक्ट समझा जाए, वरना इन तमाम सब्जेक्ट में अल्लाह सुबहाना व तआला की अजमत की अलामतें हैं। लेकिन इन सबसे ज्यादा जो अजमत वाला टॉपिक है वो क्या है, वो एस्ट्रोनॉमी है। एस्ट्रोलॉजी अलग है, नॉमी अलग है, हम एस्ट्रोनॉमी की बात कर रहे हैं, क्योंकि उससे पता चलता है दुनिया की, ना कि दुनिया माजरत, कायनात की अजमत क्या है। और जब भी मैं जिक्र करता हूं तो मैं कहता हूं कि मार्फत खुदावंद तबारक व ताला के लिए एस्ट्रोनॉमी का जो एक खास वर्ड है, जो स्केल के तौर पर इस्तेमाल होता है, वो वाकई मार्फत खुदावंद तबारक व ताला के लिए सबसे बेहतरीन जुमला है। वो जानते हैं क्या है, और इस नियत से कभी देखना चाहिए, सोचना चाहिए, वो जुमला है लाइट ईयर। लाइट ईयर, अब ये लाइट ईयर कैसे निकलता है, इसको मैं हमेशा बयान करता हूँ, याद रखें, मार्फत खुदा के लिए सबसे बेहतरीन मौजू एस्ट्रोनॉमी है, सबसे बेहतरीन मौजू, क्योंकि वह अकल हैरान रह जाती है, इंसान बिल्कुल परेशान हो जाता है। एक सेकंड में लाइट कितना ट्रेवल करती है, 186,000 किलोमीटर में तकरीबन बन जाता है 3 लाख, सही।
इस एक सेकंड की जो रफ्तार है लाइट की, इसको मल्टीप्लाई करें 60 से, तो वो बनेगा 1 लाइट मिनट। क्योंकि इतना बड़ा फिगर हो जाता है कि लिखा नहीं जाता। फिर इस 1 मिनट को मल्टीप्लाई करें 60 से, तो क्या बनेगा? 1 लाइट आवर। उसको मल्टीप्लाई करें 24 से, तो बनेगा 1 लाइट डे। उसको मल्टीप्लाई करें 365.8 से तकरीबन, तो बनेगा 6 से तकरीबन, तो फिर बनेगा 1 लाइट ईयर। इसको कोई लिख सके तो लिख ले अभी, ना लिख सके तो बस यही करेंगे जो नासा वाले भी करते हैं, 1 लाइट ईयर। 1 लाइट ईयर कितना डिस्टेंस होता है पता? 1 लाइट ईयर ही होता है, भाई यही कहा जा सकता है। यानी एक साल में जितना लाइट ट्रेवल करेगी, जो सबसे ज्यादा फास्टेस्ट चीज है, एक सेकंड में ऑलमोस्ट 3 लाख किलोमीटर। कोई चीज कर सकती है सफर इतना? करेगी तो वो जो न्यूटन वाला मौजू है, क्या है वो, 3 = mc², वो वाला गेम होगा फिर। खैर वो अलग है, लेकिन यहाँ पे सवाल के पैदा होता है कि 1 लाइट ईयर आया समझ में? अभी अगर कोई कहे 1 मिलियन लाइट ईयर तो क्या होगा? तो यहाँ पर इंसान सिर्फ एक काम करे, बैठे हुए भी हैं हम लोग, तो अल्लाह सुबहानहू व तआला को सजदा करें, सुबहानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह, सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले। तो ये जो हमने जिक्र किया, बाज़ दफ़ा बाज़ मोमिनीन जो हैं वो इन चीज़ों को पसंद नहीं करते तो ना करें। हमारी हमेशा रविश ये रही है, बकौल हमारे उस्ताद के, जो कहना है कह दो और आखिर में को सुम्मा माज़ा, क्या कर लोगे, क्या हो जाएगा, जो करना हो कर लीजिएगा। दूसरी बात यह है कि दुनिया में 7 अरब के करीब लोग हैं। अल्लाह सुबहानहू व तआला का शुक्र है कि हम ये जो थोड़े से 7 अरब लोग हैं ना, थोड़े से 7 अरब, इनकी ज़्यादा फिक्र नहीं करते हम। एक की फिक्र करते हैं जो हुज्जत खुदा है। तो अब जब भी आप सुनेंगे ना 1 लाइट ईयर, 100 लाइट, 1000 लाइट ईयर, 1 मिलियन लाइट ईयर, तो ला महाला आपको हमारी ये गुफ्तगू ज़हन में आएगी। उस वक्त अल्लाह सुबहानहु व तआला को सजदा भी कीजिएगा, याद भी कीजिएगा। और ज़रूरी नहीं है कि सजदा आप सजदे की सूरत में करें, टेबल पे बैठे हों उस वक्त भी अल्लाह को सजदा करें, अल्लाह को याद रखें। और साथ में हम मर चुके हों तो हमारे लिए भी एक सलवात कह दीजिएगा, और अगर ज़िंदा हों तो भी एक सलवात पढ़ दीजिएगा, अल्लाह इनकी तौफीकात में इजाफ़ा करे। बस तो ये आलमीन है। अब इसमें क्या क्या है कुछ नहीं मालूम। इसमें एक नज़रिया था स्टीफन हॉकिंग का, वो सुना है बाद में, शायद उसमें प्रॉब्लम हुआ है। स्टीफन हॉकिंग के बारे में भी याद रखें, वो खुदावंद तबारक व तआला की हमने पहली दूसरी मजलिस में भी कहा था, वो वाकई एक निशानी है। और हम लोगों के लिए भी इंग्लैंड वालों की नस्बत और उस यूनिवर्सिटी की नस्बत एक निशानी है। और जिन लोगों ने रसूल अल्लाह के कौल को हजर व हिजियान व बकवास कहा था, उनके लिए भी मलामत है, क्योंकि वह रसूल के कौल को हजर व हिजियान व बकवास कह रहे थे। स्टीफन हॉकिंग वो शख्स है कि जो बोलता भी नहीं था, लिखता भी नहीं था, गर्दन भी नहीं हिलती थी, हाथ भी नहीं हिलते थे, पांव भी नहीं हिलते थे, उनकी फ़कत एक आवाज़ होती थी, हो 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 हम हो, ये उसको उनके स्टूडेंट समझते थे और लिखते थे। और आज दुनिया ये कहती है कि उससे ज़्यादा ज़हीन और काबिल आदमी थ्योरी देने वाला नहीं है। हमारे माशरे में होता तो उसको हिजियान की कैटेगरी में डाल देते। क्यों? कि जब अशरफुल अंबिया को जिन लोगों ने हिजियान के और हजर बकवास की नस्बत दे दी, वो कहाँ अहल हैं स्टीफन हॉकिंग के। तो स्टीफन हॉकिंग का एक नज़रिया आया सुपरनोवा के बारे में। मुमकिन है कि उसको हम इतना अच्छा इल्मी बयान ना करें, मुमकिन है उसमें कोई प्रॉब्लम भी हो, लेकिन जो तकरीबन है वो ये है कि बाज़ दफ़ा जो आपको आसमान पर नज़र आती है, जिसको हम कहते हैं सितारे टूटना, तो सितारे टूटना भी दो तरह के हैं। एक वो है कि जो सूरज के सामने से कोई चट्टान गुजरती है, शहाब साकिब या कोई चट्टान आसमान की, और बाज दफ़ा बकौल उनके कि ये शहाब साकिब या कोई आसमानी चट्टान नहीं है। आसमानी चट्टान के लिए भी अच्छा सा वर्ड है, एस्ट्रॉइड, यस। उसके अलावा भी उसको रॉक भी कहते हैं, स्पेस रॉक वगैरह भी। खैर वो सब कुछ बाद में जो है आप लोग कहते रहिएगा, अच्छा है, बहुत अच्छा है इसको इंशाल्लाह।
लेकिन एक चीज़ वो कहते हैं कि वो सुपरनोवा है। सुपरनोवा क्या है? वो ज़्यादा वाकई दिलचस्प बात है, हमारे टॉपिक से वो ज़्यादा रिलेटेड है कि बाज़ वो सितारे जो लाखों साल पहले ख़त्म हो गए हैं, रोशनी उनकी अभी पहुंची है, रोशनी हमारे यहां अभी पहुंची है बस, और वो एकदम से ओझल हो गई है। अब उस सितारे को वजूद नहीं है, लाखों करोड़ों अरबों साल पहले वो खत्म हुआ है, रोशनी अभी पहुंची है। ये है आलम, और अशरफुल अंबिया हैं रहमतुल्लिल आलमीन, सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो जब रहमतुल आलमीन की बात हो तो ये वन लाइट ईयर वगैरह का मौजू ला के जो है ना अशरफुल अंबिया पे सलवात पढ़ेंगे तो भी एक वाकई लुत्फ आएगा, और जब अल्लाह सुबहानहू व तआला को सजदा करेंगे तो भी एक लुत्फ आएगा। तो अशरफुल अंबिया और रहमतुल आलमीन फरमा रहे हैं, क्या फरमा रहे हैं? इन्नी सलमुन लिमन सालमकुम। अब इसके असल माना क्या है वो अब आपको समझ में आएंगे। मिसाल के तौर पर एक शख्स को आप कहते हैं कि ये खूबसूरत है, एक शख्स को आप कहते हैं कि ये आदिल है, एक शख्स को आप कहते हैं कि ये नेक है। लेकिन अरबी में एक फसाहत और बलागत है जो उर्दू में भी है, और उसे कहा जाता है कि ये जो हमने कहा है ये जैदुन अदलुन के उन्वान से है। जैदुन अदलुन के उन्वान से क्या? मिसाल के तौर पे आप कहते हैं फलाना शख्स जिसका नाम जैद है फर्ज करें, या आप अपने किसी दोस्त का जिक्र करते हैं कि हमारा दोस्त आदिल है, लेकिन आप कहते हैं नहीं आदिल नहीं है, वो खुद अदल है। क्या माना हुआ इसके? यानी अदल में बहुत आगे है। सही, हमारा दोस्त खूबसूरत है, आप कहते हैं नहीं खूबसूरत नहीं है, वो तो खुद ही खूबसूरती है। आप कहते हैं हमारा दोस्त शरीफ है, आप कहते हैं नहीं वो असल में खुद ही शराफत है, वो खुद ही पाक, वो पाक नहीं है वो पाकीजगी है। इसे कहा जाता है कि आप किसी को कह रहे हैं कि वो उसमें वो सिफत नहीं है बल्कि वो तो खुद ही वही है, वो आदिल नहीं है वो अदल है, वो शरीफ नहीं है वो शराफत है, वो हसीन नहीं है वो खुद हुस्न है, वो आलिम नहीं है खुद इल्म है। तो यहां पर अशरफुल अंबिया उसी उनवान से कह रहे हैं, वो ये नहीं फरमा रहे कि जो तुमसे जंग करेगा मैं उससे जंग करूंगा, ना, वो फरमा रहे इन्नी सिलमुन लेमन सालमकुम वह हरबुन, वो ये नहीं कह रहे इन्नी ओहारेबो, ना, ओहारेबो होता तो तर्जुमा होता कि मैं जंग करूंगा, यहां पर उन्होंने फेल इस्तेमाल नहीं किया है, फरमाया इन्नी सिलमुन लेमन सालमकुम हरबुन लेमन हारबकुम। तो क्या मुराद होगी इसकी? क्या अब आप यहां पर सोचें रहमतुल आलमीन को जहन में रखें, आलमीन को जहन में रखें जो तमाम आलमीन के लिए रहमत है, वो फरमा रहे हैं कि मैं सलामती हूं उनके लिए कि जो इनसे मोहब्बत करें और इनके साथ सलामती के साथ पेश आए, और वो रहमतुल आलमीन फरमा रहे हैं कि मैं खुद जंग हूं उनसे जो इनसे जंग करे। अब आप तसव्वुर करें कि रहमतुल आलमीन फरमा रहे हैं कि मैं जंग हूं, मैं जंग करूंगा, ये छोटी बात है, वो फरमा रहे हैं मैं हूं रहमतुल आलमीन, लेकिन जो मेरे अहले बैत से जंग करेगा तो उसके लिए मैं खुद जंग हूं। और यहां पता चलता है कि अहले बैत से मोहब्बत करने के बाद अशरफुल अंबिया क्या करेंगे और अहले बैत से जंग करने के बाद अशरफुल अंबिया क्या करेंगे। सलवात पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। मौला अमीरुल मोमिनीन के इल्म और कजावत के बारे में कुछ चीजें बाद में बयान करेंगे, कुछ आज एक आज बयान कर दें कि एक मशहूर वाकया है। सवाल करने वाले ने सवाल किया कि हमारे यहां एक बच्चा पैदा हुआ है जो कुत्ते और बकरी से हुआ है। आम तौर पर जब बात की जाती है जेनेटिक्स वगैरह में, जाहिर एक लिंक होना चाहिए, मिसाल के तौर पर गोट फैमिली, काउ फैमिली, डॉग फैमिली, इनमें ज्यादा चांसेस होते हैं, जो पूरी मंकीज की फैमिली है उनमें ज्यादा चांसेस होते हैं। अब मसलन हिरन का और बकरे वगैरह का क्रॉस हो सकता है, घोड़े गधे का ये हो सकता है। अब इसमें कितने इम्कानात हैं? तो जाहिरन
बहुत ज़्यादा इम्कानात नहीं हैं, लेकिन किसी ने ये सवाल किया था सिर्फ मौला अमीरुल मोमिनीन को चेक करने के लिए। यानी यहाँ पर डिस्कशन किया जा सकता है कि ऐसे किसी बच्चे का वजूद था या नहीं था। अब जब मौला अमीरुल मोमिनीन से सवाल किया तो वो सवाल ये था कि एक बच्चा पैदा हुआ है एक बकरी से और एक कुत्ते से, तो उसे कुत्ता समझें या बकरी समझें? तो आपने फरमाया कि उसके सामने पानी रखो, अगर वो मुंह डाल के पिए तो बकरी है और जबान से पिए तो कुत्ता है। अब उस शरीर आदमी ने कहा कि हमने पानी रखा है, कभी जबान से पीता है कभी मुंह डाल के पीता है। इमाम ने फरमाया उसको बिठाओ, तो बकरी के बैठने का अलग तरीका होता है, टांगे अंदर हो जाती हैं, कुत्ते के बैठने का अलग तरीका होता है, ऐसे टांगे फैला के बैठता है, बकरी कभी ऐसे टांगे नहीं फैला सकती। तो उसने कहा बिठाया, कभी ऐसे बैठता है कभी वैसे बैठता है। मौला ने फरमाया कि इसको गले में छोड़ दो। ये वाली बात जब हम ईरान गए और वहाँ के पहाड़ों पे हमने गल्ला बानी देखी, क्योंकि पाकिस्तान में हमने इतनी नहीं देखी थी, पाकिस्तान में हमने बचपन में देखी थी, गलियों में बकरियाँ लोग लेके आते थे और वो रोटी वगैरह खाते थी बकरियाँ और छिलके वगैरह, पहाड़ों में हमने नहीं देखी थी कभी। पहाड़ों में हमने फिर ईरान के पास बियाबानों में देखी और हमें एहसास हुआ कि वाकई बगैर कुत्ते के इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। लिहाजा हमारे फिक्र में अगर किसी का पूरा जानवरों का सिलसिला हो तो फिर वो इसराफ नहीं है, वो आपको पालना भी है, बगैर उसके हो ही नहीं सकता काम, यानी अब इसराफ नहीं है, वो है कुत्ता नजिस है, इसराफ नहीं है। तो मौला ने फरमाया कि उसको गले में छोड़ो, अगर वो बीच बीच में रहे तो बकरी है, इर्द गिर्द घूमे तो कुत्ता है। यानी कुत्ते में खुद ऐसी फितरत है कि वो ऑटोमेटिकली अगर बकरियों के साथ होता है तो वो अपने मालिक की ख्वाहिश को समझते हुए उसकी खुद ब खुद निगहबानी करता है। तो उसने कहा कि हमने छोड़ा, कभी बीच में रहता है कभी कोना में चला जाता है। तो इमाम ने कहा कि उसको पेशाब करते हुए देखो कि वो किस तरह से पेशाब करता है। तो उसने कहा कभी वो टांग उठाया करता है, कभी बकरी की तरह से करता है। देखो काफ़ी खेल चुका, और अगर इन चीज़ों में देखें तो मौला अमीरुल मोमिनीन डीपली मुख्तलिफ उलूम से, कहा जा सकता है और साइकोलॉजिकली एतबार से भी जानवरों की कैफियत को बयान कर रहे हैं, फिज़िकली भी बयान कर रहे हैं। आखिर में उसने जब इन सारी चीज़ों में खेल किया तो इमाम ने फरमाया कि ऐसा है कि उसको ज़बह करो, अगर ओजड़ी निकले तो बकरी है और अगर आंते निकले तो कुत्ता है। तो अब अगर हर हर चीज़ को आप अलग देखें तो पता चलेगा कि मौला अमीरुल मोमिनीन मुख्तलिफ उलूम और मुख्तलिफ चीज़ों पे पूरी नज़र रखते हैं, और यही अगर किसी ने इम्तिहान लिया, अगर वो शख्स इम्तिहान ले रहा था तो गलत नहीं कर रहा था। लिहाजा रिवायात में नकल हुआ कि जब इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम ज़हूर फरमाएंगे तो क्या आप के ऊपर यही जिम्मेदारी है कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम से जाके जो है फ़िकी मसाइल पूछें? बाबा आपको अगर इमाम ज़मान पर यकीन नहीं हो रहा तो कोई ज़बरदस्ती है क्या? यानी वाकई ज़बरदस्ती है कि आप उनको इमाम माने? लेकिन अकल कहती है कि जाके उनसे पूछो, यानी बगैर पूछे आपके ऊपर वाजिब नहीं होगा। अच्छा तो आप जाके उनसे फ़िकी मसाइल पूछें ना, आप कह सकते हैं कि फलाने फलाने सन में जो पूरी दुनिया में इक्तिसादी एक प्रॉब्लम हुआ था और कोई इक्तिसादान नहीं समझ सका, मसलन ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम था, आप बताएं क्या था? इमाम की ये जिम्मेदारी होगी कि आपको आपके इल्म के हिसाब से मुतमईन करें। अब अगर कोई एस्ट्रोनॉमी का आदमी और कहता है कि जी हमें फलानी फलानी चीज़ एक स्पॉट नज़र आया है फलानी फलानी जगह पर इतनी इतनी जगह पर, वो बता दें क्या है? यानी अब आप ये तवक्को करते हैं कि एस्ट्रोनॉमी का माहिर जो है इमाम से आके दुआ का पूछे, क्यों पूछे दुआ का? उसको इत्मीनान हो रहा है कि बाबा ये जो प्रॉब्लम है ये पूरे नासा वाले सॉल्व नहीं कर सके, ये अगर बताएंगे तो फिर मैं एक कदम आगे बढ़ूंगा कि अगर बता दिया तो सोचूंगा वाकई कुछ है ये। तो इमाम का काम होगा उस स्पॉट के बारे में या जो शेडो है या जो भी चीज़ें बताएं कि असल में ये है ये है ये है ये है। अच्छा वो इमाम ने बता दिया तो उस पर वाजिब है मानना? ना, वो कहेगा दलील दें।
इसी तरीके से और उलूम के भी लोग पूछ सकते हैं। तो इमाम जो वारिस नबी है उसकी जिम्मेदारी है कि वो अपने इल्म को जाहिर करके लोगों को क्लियर करे और बताए, और हर ज़माने में इल्म बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है। और इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के बारे में जो रवायात में आया है कि जिस वक्त इमाम का ज़हूर होगा उस वक्त इल्म दो हरूफ के बराबर होगा। अभी कितना है ये अंदाज़ा लगा लें, दो हरूफ के बराबर होगा। अब खुद एक ये मौजू है, इल्म जो बढ़ता है वो बाज़ दफ़ा सालों में बढ़ता है, बाज़ दफ़ा डकैत में बढ़ता है, और बाज़ दफ़ा फिर सदियों में, और बाज़ दफ़ा फिर महीनों में बढ़ता है, और बाज़ दफ़ा उसकी कैलकुलेशन बिल्कुल वो हो जाती है कि भाई किसी वक्त भी कुछ भी हो सकता है। अब ये सारा इल्म ज़हूर के वक्त दो हरूफ के बराबर होगा, और दो हरूफ अरबी में आमतौर पर कहा जाता है ये 27, वरना 26। दो हरूफ के बराबर इल्म होगा इमाम के जहूर के वक्त, और इमाम 26 हरूफ के बराबर लेके आएंगे, यानी 27 हैं उमन, एक को बढ़ा दिया जाता है 28। तकरीबन गुफ्तगू की जाती है कि इमाम 13 गुना, ना कि 13%, 13 गुना इल्म बढ़ाएंगे जहूर के बाद, 13 गुना इल्म, यानी जो भी दुनिया में उस वक्त इल्म होगा वो उसको 13 गुना समझ लें, या 1300% मिनिमम बढ़ाएंगे आने के बाद। और उन्हीं वाकयात में से एक वाकया जो रवायात में नकल हुआ है कि फलस्तीन जो इस वक्त जिसको इसराइल ने कब्जा किया हुआ है, वहां पर दो बड़ी बड़ी पानी की झीलें हैं, एक नमकीन है जिसको कहा जाता है डेड सी, और एक मीठे पानी की है जिसको कहा जाता है तिब्रिया सी। और हजरत ईसा के जो मौजजात हैं पानी पे चलने के, वो उस वाले के हैं, वो डेड सी के ना सोचिएगा बाद में वो कहते हैं कि नमक के पानी पे चला जा सकता था, चला तो खैर अभी भी नहीं जा सकता, वहाँ डूबती नहीं है चीज़, वो अलग मौजू है, चला तो डेड सी पे भी नहीं जा सकता, तो वो तिब्रिया सी के हैं। तिब्रिया सी के बारे में यह है कि जहूर से पहले वो खुश्क हो जाएगा, और फिर इमाम तिब्रिया सी से, खुश्क से मुराद पानी कम हो जाएगा माजरत, और इमाम तिब्रिया सी से तौरा निकालेंगे, तौरा से मुराद ये तौरात, और ताबूत सकीना। ताबूत सकीना क्या, ऐसा कुरान में जिक्र है कि उसमें अंबिया बनी इसराइल के तबर्रुकात हैं, ये इमाम निकालेंगे और यहूदी उलमा के सामने पेश करेंगे। डंडे से नहीं काम होगा, याद रखें, डंडा या जंग उससे है कि जो दलाइल के आने के बाद इमाम पर हमला करेंगे, जैसे कि सुफियानी या दज्जाल किस्म के लोग, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद इमाम को मान लेगी, हत्ता यहूदियों में एक बहुत बड़ी तादाद इमाम पर ईमान ले आएगी। कब? कि जब इमाम तिब्रियासी से ताबूत सकीना निकालेंगे, तौरात निकालेंगे, सामने रखेंगे। अब सामने रखने के बाद मिसाल के तौर पर जो तौरात की जिल्द होगी, यहूदियों का हक है कि उसकी कार्बन डेटिंग करें। अच्छा, कार्बन डेटिंग ना करें, क्यों माने भाई, ज़बरदस्ती है, जो उस पर मुख्तलिफ लेयर चढ़ी होंगी कई हज़ार साल की, फितरी तौर पर, तबीयी तौर पर जब समंदर से निकाला जाएगा, तो मिसाल के तौर पर इमाम बिल्कुल प्रिंटर पेपर के A4 के कागज़ की जो है वो गड्डी उठा के दे देंगे, ये है, तो यहूदी मानेंगे, क्यों मानेंगे, नहीं मानेंगे तो सही करेंगे, नहीं मानेंगे। लेकिन इमाम निकाल के देंगे तिब्रियासी से, और उसके बाद देंगे, और देने के बाद वो कहेंगे हम इस पर तहकीक करेंगे। तहकीक क्या होती है? कार्बन डेटिंग होती है। मिसाल के तौर पर तौरा की जो जिल्द है उस पर वो कार्बन डेटिंग करें, पता चले 5 साल पहले का बकरा था तो मानना चाहिए कि यहूदियों को? नहीं मानना चाहिए। लेकिन जब उसे पता चलेगा ये 3000 साल पहले का इस पर, या 2000 साल पहले की जिल्द है, और जो सफ़े हैं वो इतने साल पहले के हैं, ये है, ये है, ये है, इसमें टाइम लगेगा, मुमकिन है 1 महीना लगे, 2 महीने लगें, 15 दिन लगें, 20 दिन लगें, सबके सब यहूदी लग जाएँ, वो उसवाने में उनकी वहाँ पर कोई लैब हो, बाद में वो कहें जब जर्मनी भिजवा रहे हैं, दूसरा आदमी के अमेरिका भी भिजवा रहे हैं एक सफ़ा, तो इमाम उस ज़माने में कुछ नहीं करेंगे। वजह यह है कि नबी और इमाम का काम है हुज्जत को तमाम करना, और बग़ैर हुज्जत के तमाम किए किसी पर कोई जिम्मेदारी नहीं डाली जा सकती। तो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम
मौला अमीरुल मोमिनीन की तरह और अशरफुल अंबिया की तरह हुज्जत को तमाम करेंगे और मौजज़ात को ज़ाहिर करेंगे, लेकिन इमाम ज़मान के ज़माने में क्योंकि इल्म बहुत ज़्यादा होगा तो उनकी हुज्जत भी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मुख्तलिफ़ अक़वाम पर पूरी होगी। और बज़ाहिर यही लगता है कि इल्मी जो कौमें हैं वो इमाम की बात को मान लेंगी, और ये मानेंगी क्यों? दलील की बुनियाद पर। लिहाजा हमारा जो ईमान है मौला अमीरुल मोमिनीन के बारे में जब हम फजाइल पढ़ते हैं तो उसकी एक वजह यही होती है कि हम ये अपने आप को भी ईमान, अपने ईमान को भी कवी करें, अपने आप को भी इत्मीनान दिलाएं, दूसरों को भी इत्मीनान दिलाएं कि बाद अशरफुल अंबिया अली इब्ने अबी तालिब जैसा कोई नहीं था। अब्दुल्ला इब्ने अहमद इब्ने हंबल के बारे में एक गुफ्तगू है, सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद, कि वो कहते हैं कि मैंने अपने वालिद से सवाल किया। अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि ये जवाब देने वाला जो है वाकन पूरा हक पे है, यानी कुछ लोग ऐसे थे कि जो मान लेते थे। अब हम क्या समझे इसके बाद अहमद इब्ने हंबल के बारे में कि वो बहुत अच्छे थे, कहा जाएगा ना एक बात हक बयान कर दी, लेकिन असल तो उनकी जिम्मेदारी थी फिर अपने ज़माने के इमाम के सामने खाज़े मुतवाज़े हो जाएं। मिसाल के तौर पर इस वक्त हम अपनी मिसाल दे दें, यानी इस वक्त अगर हमसे कोई कहे कि जी आप मर्ज़े तकलीद हो जाएं और हम कहें कि हाँ आगे सिस्तानी भी अच्छे हैं, मैं भी सही हूँ, बाबा मैं फासिक आदमी हूँ, फिर मुझे वाज़ह कहना होगा आपने एहतराम करना है कर लें, मेरी तकलीद नहीं कर सकते आप, वो मौजूद हैं, हाँ मैं मसला बता सकता हूँ, तकलीद नहीं करवा सकता अपनी, लेकिन फ़र्ज़ करें कि मैं कहूँ कि हाँ आगे वहीद खुरासानी बहुत अच्छे हैं, आगे सिस्तानी भी बहुत अच्छे हैं और हम भी बहुत अच्छे हैं, तो कहा जाएगा ना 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 यहाँ पर नीयत खराबी नज़र आ रही है, बाबा तुम्हारा क्या कोई मुकाबला आगे सिस्तानी से, आगे वहीद खुरासानी से, आगे शुबैरी जंजानी से, या आगे खानदानी से या दीगर लोगों से क्या मुकाबला है, तुम ज़्यादा से ज़्यादा कहो मैं उनका मसला देख के बता दूंगा। अब अगर उन्होंने फजाइल बयान कर दिए तो एक अच्छी बात कर दी, हक नहीं अदा किया है। हक जब अदा होता कि जो कहते हैं कि जो पूछना है जाके पूछो इमाम जाफर सादिक से, इमाम मूसा काज़िम से, इमाम रजा से, तब हक अदा होता। यही हाल था अबू हनीफा का, कह देना कि ये इमाम बड़े अफजल हैं अलग बात है, उनके मुकाबले में फतवा देना अलग बात है, बखिन बखिन कह देना अलग बात है, बाद में इताअत करना अलग बात है। शैतान का भी यही मामला था, याद रखें शैतान ना अल्लाह के खिलाफ था ना हजरत आदम को बुरा मानता था, सारा मसला जो था वो हजरत आदम की एक खास जो तकरीम करनी थी और एहतराम करना था उसके लिए वो प्रॉब्लम था, अल्लाह को सजदा करने में प्रॉब्लम नहीं था उसको, याद रखें। और हमारे यहाँ रिवायात में है कि शैतान बिगड़ नहीं गया, ये पहले से ही ऐसा था, याद रखें कि अगर इस पर सूरज चमक रहा है शक हो सकता है कि नहीं चमक रहा, नहीं हो सकता। हाँ अब अगर आप बंद कमरे में हैं और पहले से ही शक था, और शक ये था कि ये जो दो बजे हैं या तो दोपहर के हैं तो सूरज चमक रहा है, या रात के हैं और नहीं चमक रहा है, शक के आलम में थे तो आपके शक को इधर या इधर लाया जा सकता है, लेकिन अगर यकीन है आपको कि इस वक्त सूरज चमक रहा है और आपको गर्मी लग रही है, आप आसमान के नीचे खड़े हैं, अब कोई आके आपसे कहे कि नहीं इस वक्त रात के दो बज रहे हैं और ये चांद, ये सूरज नहीं है चांद है, यकीन इंसान का नहीं बदलता कभी। तो शैतान के बारे में यह है कि इबादत करता था, यकीन नहीं था इसको, यानी अल्लाह की वहदानियत को मानता था, अदालत को नहीं मानता था, क्योंकि अगर ये आदल मानता होता, इसी वजह से हमारे यहां उसूल दीन में क्या है तौहीद के बाद अदल, कि अल्लाह सुभान व तआला के हर फैसले को अदल के मुताबिक मानना है, अगर ये अल्लाह को आदल मानता होता तो कभी भी अल्लाह के हुक्म को गलत ना समझता और अल्लाह को मशवरा ना देता, तो था तो ये पहले से काफिर, लेकिन इसका कुफ्र कब खुला, जब हजरत आदम की खिलाफत का मसला आया तो बहुत सारे लोग काफिर थे, कुफर खुल के जब आया कि जब गदीर आया। गदीर में मामला आके खुला,
तो अब्दुल्ला इब्ने अहमद इब्ने हंबल से सवाल किया, ये बातें यूं कर रहे हैं, बाज़ दफ़ा हमारे यहाँ फौरन आइडियलाइज कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर बात होती है खिलाफत और मलूकियत की, जनाब मौदूदी साहब ने जो है वो तीसरे खलीफा के और बनू उमैया के जरायम को बयान किया, तो फौरन हमारे लोग शुरू हो जाते हैं उनसे बेहतर कोई आलिम नहीं है। बाबा ना, फ़कत उन्होंने यही अच्छा काम किया, बाकी बहुत सारे जालिमों की हिमायत की है, कोई ये वाला काम अच्छा है। ये जो हमारा पूरी तारीफ कर देते हैं ये गलत है बिल्कुल, ये हमेशा याद रखें। किसी भी साइंटिस्ट, किसी भी दीन के आलिम की कोई अच्छी बात होगी, ये वाली बात अच्छी है। आइंस्टाइन की कौन सी बात अच्छी है? वो वाली बात अच्छी है जो उसकी थ्योरी है बस। न्यूटन की कौन सी अच्छी है? उसको लॉ वाली बात अच्छी है। अब वो अपनी अगर बेगमों के साथ सही नहीं है तो क्या करें, वो उधर भी आइडियलाइज कर लेना। तो अहमद अब्दुल्ला इब्ने अहमद इब्ने हंबल ने कहा कि मैंने अपने वालिद से पूछा कि असहाब में सबसे ज्यादा अफजल कौन है, तो उन्होंने कहा कि हजरत अबू बकर, तो उन्होंने कहा सुम्मा, कहने लगे हजरत उमर, कहने लगे फिर, कहने लगे हजरत उस्मान, कहने लगे आईना अली इब्ने अबी तालिब, अली इब्ने अबी तालिब कहाँ गए, तो उन्होंने कहा हुआ मिन अहलिल बैत ला युकासु बिही अदन, अली इब्ने अबी तालिब अहले बैत में से, उनका किसी से कयास नहीं है। यानी तुमने सवाल किया है कि असहाब में से कौन है, तो मैंने उनका नाम ले दिया, वो तो अहले बैत में से। आज का दिन मंसूब है उमूमन मसाइब के अदबार से उस ज़ात से कि जिसके ज़रिए से इमाम हुसैन के मसाइब की गवाही दुश्मनों ने भी दी, यानी बाबुल हवाइज जनाब हज़रत अली असगर अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अब क्योंकि वक्त भी कम है तो बड़ी तेज़ी से बाज उन शहीद बच्चों का भी ज़िक्र किया जाए कि जो आम तौर पर नहीं हो पाता। करबला में जनाब मुस्लिम के 5 बच्चे शहीद हुए, 2 वो कि जो तिफलान मुस्लिम के नाम से हैं, और उनके बारे में हम तवज्जो दिला चुके हैं कि असर आशूर, शेख सदूख के बकौल असर आशूर वो खो गए थे और फिर वो गिरफ्तार हो गए और बाद में कत्ल किए गए। 2 उनके बेटे करबला में शहीद हुए, 1 उनकी साहबजादी के जिनका आमतौर पर जिक्र किया जाता है कि शहादत हज़रत मुस्लिम की खबर सुन के इमाम हुसैन ने एक बेटी को बुलाया उनकी, और फिर जब उसके बाद बयान होता है कि तशब्बी दी या गले लगाया या अपने गोद में बिठाया, तो बाज़ अब जहन में आ सकता है कि चचाजाद भाई की बेटी तो नामहरम होती है, तो यहाँ से जहन में रखें कि वो जो बेटी थी हज़रत मुस्लिम की वो मौला अमीरुल मोमिनीन की एक साहबजादी रुकैया बिनत अली की भी बेटी थी, यानी मौला अमीरुल मोमिनीन की एक बेटी रुकैया बिनत अली की शादी हुई थी जनाब मुस्लिम इब्ने अकील से, और ये 3 बच्चे जो करबला में शहीद हुए ये उनसे थे, और वो 2 बच्चे जो खो गए थे मोहम्मद और इब्राहिम वो उनकी दूसरी ज़ौजा से थे। फिर जनाब मुस्लिम इब्ने अकील के एक भाई थे अब्दुर्रहमान इब्ने अकील, और अब्दुर्रहमान इब्ने अकील के की शादी हुई थी मौला अमीरुल मोमिनीन की साहबजादी खतीजा बिनत अली से, और खतीजा बिनत अली के 2 बच्चे असर आशूर नहीं मिल रहे थे, माजरत शाम गरीबा में नहीं मिल रहे थे। और कल अगर ज़िंदगी रही तवज्जो दिलाएंगे कि अहले बैत के मसाइब के लिए एक ही जुमला काफ़ी है शाम गरीबा में, कि एक वक्त आया कि बच्चों को गिनना शुरू किया। ये बहुत है मसाइब के लिए, यानी रसूल की आल पे एक ऐसा वक्त आया कि बच्चों को गिनना शुरू किया और ख़वातीन जमा होना शुरू हुई। क्या हुआ था कि जमा होना शुरू हुई? जब खैमे जले ताजियाने पड़े तो 2 बच्चों को ढूंढने के लिए सब बहनें गईं, और 2 बच्चे बहुत दूर जाके आपस में लिपटे हुए मिले जंगल की झाड़ियों में, कि जिन्हें मुगिलान कहते हैं। एक का नाम था साद, एक का नाम था अकील। अब दिल ये कहता है कि बहनों को सुकून मिला होगा जनाब हज़रत उम्मे कुलसूम को, हज़रत ज़ैनब को, चलो 2 बच्चे मिल गए, लेकिन जब उनको हाथ लगाया तो मर चुके थे, दम निकल चुका था। असर आशूर जब खैमे जले तो खैमे से एक बच्चा निकला कि जिसके बारे में यह है कि उसके जुल्फ़ें थीं, और रावी ये कहता है कि मैं अब तक नहीं भूलूंगा, तो बच्चा घबराया हुआ इधर से उधर देख रहा था, उसकी जुल्फ़ें थीं और कानों में गोशवारे थे, ये उस ज़माने वाला करचल में बच्चों के कानों में डाले जाते थे, और मैं अब तक नहीं भूलूंगा कि उसके कानों के गोशवारे हिल रहे थे और वो घबराया इधर उधर देख रहा था, और एक शख्स ने नेज़े का वार किया और उस बच्चे को मार दिया। उस बच्चे का नाम था मोहम्मद इब्ने अबू सईद इब्ने अकील,
یعنی یہ بھی حضرت عقیل کے بیٹے تھے ابو سعید, ان کا بیٹا تھا محمد 7-8 سال کا. اور ان شہدا میں دو بچیوں کا ذکر ملتا ہے جو امام حسن کی کسی فرزند کی بیٹیاں تھیں, اور ان کے بارے میں ڈسکشن ہے. بعض جگہ یہ بھی ہے کہ وہ اسیر ہوئیں, بعض جگہ یہ بھی ہے کہ وہ شہید ہوئیں. آیا شہید اسیری میں ہوئیں یا عصر عاشور ہوئیں؟ ان دو بچیوں کا نام تھا ام الحسن و ام الخیر. یہ بچیاں بھی ہیں. پھر جو سب سے زیادہ مظلومانہ شہادت ہے بلا شک وہ حضرت علی اصغر کی ہے, لیکن امام حسین جب ابھی دنیا سے نہیں گئے تھے, اسب بابا سے زمین پر تشریف لائے تھے, تیر لگے ہوئے تھے اور زمین پر تھے, اور بالکل ایک ایسی کیفیت تھی کہ اب دنیا ان کے سامنے بالکل دھندلی ہوتی چلی جا رہی تھی, خون بہتا چلا جا رہا تھا. اب ایک وار ہونے والا تھا کہ امام حسین کے خیمے سے ایک بچہ دوڑتا ہوا نکلا, اور وہ تھے امام حسن کے ایک فرزند کے جو تقریباً 11-12 سال کے تھے. ان کا نام تھا عبداللہ ابن حسن. امام حسین کی بہنوں نے روکنا چاہا, وہ رک نہیں پائے, امام حسین کے پاس پہنچ گئے, اور جیسے ہی تلوار چلی تو انہوں نے اس طرح سے ہاتھوں کو کیا, دونوں ہاتھ کھال میں اس طرح سے لٹک گئے. امام حسین نے اس آخر وقت میں کہ بس حضرت علی اصغر ابھی شہید ہو چکے ہیں, خود اب امام حسین کا سر کٹنے والا ہے, آخر وقت میں اس بچے کو اپنی آغوش میں لیا, اور پھر حرملہ نے تیر چلایا, اور امام حسین کی آغوش میں پہلے وہ بچہ شہید ہوا ہے. اور حضرت زینب نے اس شہادت کو دیکھ کے کہا تھا, لیت الموت ادبنی, اے کاش موت مجھے ختم کر چکی ہوتی, یعنی میں مر چکی ہوتی یہ منظر نہ دیکھتی. کس پہ کہا؟ جناب عبداللہ ابن حسن کی شہادت پہ. اور امام حسین ان کے بعد شہید کیے گئے ہیں. جو امام حسین کے سینے پہ شمر سوار ہوا ہے بالکل اس واقعے کے بعد. اور جو سب سے زیادہ شہادت بڑی ہے وہ کس کی؟ جناب حضرت علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کی. حضرت علی اصغر کے بارے میں توجہ دلائیں کہ جب ہم کہتے ہیں حضرت علی اصغر تو وہ باب الحوائج بھی ہیں. اب باب الحوائج کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ بڑی عمر کے ہوں. عالم انوار میں اور اس عالم میں بڑا اور بچہ, اس میں کوئی فرق نہیں ہوتا. وہ 6 مہینے دنیا میں رہے ہیں لیکن نور ان کا نور تھا. اور ہمیشہ میں واقعات بتاتا ہوں تاکہ پتہ چلے کہ علماء اور مراجع اعظام کی نگاہ میں اہل بیت علیہ السلام سے توسل کس طرح سے ہے. حضرت آیت اللہ العظمیٰ مرزا قمی کہ جو تقریباً آج سے 218 سال پہلے دنیا سے رخصت ہوئے, ان کا حرم, ان کا مزار آج بھی حرم حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کے سامنے جو قبرستان شیخان وہاں پر ہے, جب بھی جائیں وہاں پر جائیں. اور وہاں پر مشہور ہے کہ اگر ان کی قبر پر بیٹھ کے قرآن پڑھا جائے جس مقدار میں بھی, اور اس کے بعد دعا مانگی جائے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قبول فرماتا ہے. لیکن یہ مرجع جو زمانے میں تمام عالم تشیع کے بڑے علماء اور مراجع میں سے تھے, ان کی روش یہ تھی کہ اپنے درس سے پہلے وہ بعض دفعہ کہتے تھے کہ مصائب پڑھو. مصائب ان کے عام طور پہ ہوتے تھے, لیکن بعض دفعہ وہ کہتے تھے کہ آج تم مصائب پڑھنا حضرت علی اصغر کے. تو شاگرد ان کے یہ تو جانتے تھے کہ آئمہ سے توسل کے لیے اور برکت کے لیے امام حسین کا ذکر یہ فرماتے ہیں, لیکن بعض دفعہ جو تاکید کرتے ہیں کہ دیکھو حضرت علی اصغر کے مصائب پڑھنا, تو بعض شاگردوں نے ان سے پوچھا کہ آپ مصائب پڑھتے ہیں سمجھ میں آتی ہے بات, لیکن بعض دفعہ آپ کہتے ہیں کہ حضرت علی اصغر کے مصائب پڑھنا, تو یہ کیوں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ جب میں بہت مشکلات میں گرفتار ہو جاتا ہوں تو پھر میں تم لوگوں سے کہتا ہوں کہ حضرت علی اصغر کے مصائب پڑھنا. اب شاگردوں کو اور زیادہ کیوریوسٹی بھی کہا کہ پھر اتنے شہداء کربلا میں سے حضرت علی اصغر کیوں؟ انہوں نے جواب دیا, وجہ یہ ہے کہ وہ شہداء کربلا میں سب میں منفرد ہیں. اب یہ جن بچوں کا بھی ہم نے ذکر کیا ان سے بھی منفرد ہیں, اور اگر منفرد ہیں تو مراد منفرد سے کیا مراد ہوتی ہے؟ یعنی فرد. فرد یعنی تنہا وہی ہیں. ایک ایسی ان میں خصوصیت ہے جو شہداء کربلا میں سے کسی میں بھی نہیں ہے, یعنی حتیٰ امام حسین میں, حتیٰ حضرت عباس میں, حتیٰ حضرت علی اکبر میں, حضرت قاسم و حضرت عون و حضرت محمد میں, تمام اصحاب میں, تمام انصار میں. انہوں نے کہا حضرت علی اصغر میں ایسی خصوصیت ہے جو کسی میں بھی نہیں ہے. کہا کہ وہ کون سی خصوصیت ہے؟ کہا وہ یہ خصوصیت ہے کہ یہ سب اپنا دفاع کر سکتے تھے, لیکن جناب حضرت علی اصغر اپنا دفاع بھی نہیں کر سکتے تھے. اب آپ تصور کریں کہ وہ مرجع تخلید اپنے زمانے کے عالم العلماء حضرت آیت اللہ العظمیٰ مرزا قمی توسل فرماتے تھے کب؟ کہ جب مشکلات میں گرفتار ہو جاتے تھے, لہذا وہ باب الحوائج ہیں.
ایک اور واقعہ ہم عرض کریں, کتاب ہے آیت اللہ محسن خرازی کی, روزنے از عالم غیب, یعنی عالم غیب سے ایک جھروکا. اس میں وہ نقل فرماتے ہیں ایک آیت اللہ سے, اور وہ فرماتے ہیں کہ میرے ایک دوست تھے, ان کا بچہ بیمار تھا, تو بچے کے ماموں نے ایک دفعہ کہا کہ یہ بیمار ہے, 4 سال کا بچہ ہے, اس کو دورے پڑتے تھے, بے ہوش ہو جاتا تھا, اور بے ہوش ہونے کے بعد اس کے جسم سے نجاست نکل جاتی تھی. اس بچے کو بھی بڑی اذیت میں تھا وہ مرزا, ظاہراً ید اللہ اس کے بچے کے باپ کا نام تھا. تو بچے کے ماموں نے کہا کہ میں حضرت علی اصغر سے توسل کرتا ہوں, اور میں حضرت علی اصغر کو ایک عریضہ لکھتا ہوں, لیکن یہ جو عریضہ میں لکھوں گا یہ لکھوں گا میں, لیکن یہ اس بچے کے نام سے ہوگا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور صلوات اور ذکر کے بعد کہ یا حضرت علی اصغر یا باب الحوائج, میں کم سن ہوں, بیمار ہوں, بہت علاج کیا نہیں ہو پاتا, بے ہوش ہو جاتا ہوں, گر جاتا ہوں, مجھے شفا عطا فرمائیں, آپ کو واسطہ ہے آپ کے والد کا, والدہ کا اور بہن کا. اور بعد میں انہوں نے کہا کہ اس بچے کے ہاتھ سے ہی ایسے انگلی سے اس پر ایک ہاتھ پھروا دیتے ہیں جیسے سائن کر دیا, اور سیاہی لے کر انگوٹھا لگا دیا. اب یہ ہوا کہ اس کو رکھا کہاں جائے, توسل تو کر لیا, کچھ لوگ کربلا جانے والے تھے, ان میں سے ایک سے کہا کہ یہ عریضہ ہے, امام حسین کی زری میں ڈال دینا. اب جناب حضرت علی اصغر کی قبر کہاں ہے؟ امام حسین کے ساتھ ہے. آیت اللہ مرزا مہدی بحر العلوم فرماتے ہیں انہوں نے توسل فرمایا امام زمان علیہ السلام سے, حضرت علی اصغر کی قبر کہاں ہے؟ تو ان کو بتایا گیا کہ امام حسین کے سینے پہ ہے, کہ یہ عریضہ لے جا کے قبر امام حسین میں ڈال دینا. وہ 6-7 افراد جانے والے تھے, ان کو وہ عریضہ دے دیا. کچھ دن کے بعد باپ نے خواب میں دیکھا. کیا خواب دیکھا؟ اب خواب بڑا عجیب ہے. خواب میں امام رضا علیہ السلام کو دیکھا, عریضہ ڈالا امام حسین کی ذریعے میں, عریضہ لکھا ہے حضرت علی اصغر کے لیے, اور خواب میں تشریف لا رہے ہیں امام رضا علیہ السلام والسلام, اور وہ فرماتے ہیں اس بچے کے باپ سے کہ میں نے تمہارا خط اپنے چچا حضرت علی اصغر کی خدمت میں پیش کر دیا ہے, یعنی ان کو دے دیا ہے. اب یہ گھبرا کے اٹھے ہوئے دیکھا کہ بچے کی عجیب سی کیفیت ہے. اب ظاہر ہے گرنے والا سلسلہ وہ تو جب سمجھ میں آئے گا جب گرنا بند کرے گا, لیکن 2-3 دن کے بعد ان کو احساس ہوا کہ بچہ تو صحیح ہو گیا. یہ کیا ہوا؟ بچہ تو صحیح ہو گیا بالکل, لیکن اب ان کے ذہن میں ہے کہ عریضہ لکھا ہے حضرت علی اصغر کو ڈلوایا ہے امام حسین علیہ السلام کی ذریعے میں, حضرت اب امام رضا علیہ السلام آ کے فرما رہے ہیں کہ میں نے تمہارا خط اپنے چچا حضرت علی اصغر کو دے دیا ہے, یہ کیا ماجرا ہے؟ چند مہینوں کے بعد وہ لوگ ملے, یا کچھ عرصے کے بعد وہ لوگ ملے کہ جنہیں کربلا جانا تھا, جس کو عریضہ دیا تھا اس سے پوچھا, اس نے پوچھا بچہ کیسا, انہوں نے کہا ماشاء اللہ بالکل صحیح ہو گیا. اور تم گئے کربلا؟ کہا کہ نہیں. کہا کہ ہوا یہ کہ ہم 5-6 افراد جو تھے, میرے علاوہ سب کا ارادہ بدل گیا, پھر میں تنہا رہ گیا. جب تنہا رہ گیا تو میں نے کہا کہ چلو کربلا نہیں تو کم سے کم مشہد ہو لوں. جب میں مشہد گیا تو وہاں میری توجہ ہوئی کہ آپ کا عریضہ ہے امام حسین کے لیے, میں وہاں تو جا نہیں رہا, میں مشہد میں ڈال دوں. تو میں نے امام رضا علیہ السلام کی ذریعے میں ڈالا, اور تقریباً وہی وقت کہ جب انہوں نے عریضہ ڈالا تو اسی دوران باپ کو امام رضا علیہ السلام والسلام نے آ کے کہا, تو کیا کہا؟ کہ میں نے تمہارا خط اپنے چچا حضرت علی اصغر کو دے دیا ہے, صلوات پڑھنے پر محمد والے محمد. اور جب دعا کی جائے اور اس میں کہا جاتا ہے بے دمل مظلوم, مظلوم کا خون, تو اس سے مراد ہوتی ہے حضرت علی اصغر کا خون. اور امام حسین کی بارگاہ میں تو کجا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس خون کا بہت بڑا مقام. لیکن عموماً کہا جاتا ہے کہ اپنی دنیاوی حاجات کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو حضرت علی اصغر کے خون کا واسطہ نہ دو,
हाँ, जैसे अफगानिस्तान के मोमिनीन के लिए हम दुआ करें कि या अल्लाह तुझे वास्ता है हज़रत अली असगर के खून मुकद्दस का, कि वहाँ के मोमिनीन की हिफाजत फरमा। मोमिनीन का कोई मसला हो उसके लिए करें, लेकिन अपनी दुनियावी हाजत के लिए, नौकरी वगैरह के लिए ये वास्ता सही नहीं है। हाँ, बच्चे खुदा न खास्ता बिगड़ जाएँ तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन दुनिया के लिए, माल के लिए मुनासिब नहीं है कि हज़रत अली असगर के खून का वास्ता दिया जाए किसी भी इमाम को या अल्लाह सुबहाना व तआला को। तो हज़रत अली असगर बाबुल हवाइज है, यानी हाजतों को अगर लेने हम जाएं तो उन हाजतों के दरवाज़ों में से जहाँ से हाजतें पूरी होती हैं एक वो हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि हम मासूमीन ही के पास जाएं, वो मासूम ही की अजमतों की अलामतों में से एक अजमत है। हमारी जो गुफ्तगु रही, आपने तवज्जो की होगी कि हमने तवज्जो दिलाई कि वाकई करबला जो है ना, ये सिर्फ़ एक आदमी का खेल नहीं है यजीद का। एक मशहूर और मारूफ आलिम दीन कि जिनकी आपको खसूसियत बयान करें, और पहली दफ़ा जब हम एक दफ़ा, हमें याद है आयतुल्लाह उज़्मा बहजत के फ़र्जंद के साथ हम ज़ाहिरन मंजूमा पढ़ रहे थे या क्या, तो उस वक्त किताब रखी हुई थी इन्हीं आयतुल्लाह के बारे में, तो उसमें एक गुफ्तगु थी, तो वो गुफ्तगु पढ़ के हमें रोना सा आने लगा था कि ये जवान, इसने कितनी कुर्बानियाँ दी। इनका नाम है आयतुल्लाह उज़्मा शेख मोहम्मद हुसैन इस्फहानी कंपानी। कंपानी जो है वह तकरीबन फ्रेंच से आया है, अरबी में कंपनी का है, कंपानी या कंपानी कहते हैं, तो वो अरबी में आके कंपानी हो गया। और वजह क्या थी कि इराक़ में इनके वालिद का पूरा एक कंपनी थी ब्रिटिशर के साथ और बाज़ फ्रेंच वालों के साथ, कि जो इराक़ में रेलवे का निज़ाम चला रहे थे, और ये शागिर्द थे आयतुल्लाह उज़्मा आखुंद खुरासानी के। और ये बयान फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं गया अपने वालिद से मिलने काजमैन, और वापसी में नजफ आने में मुझे देर होने लगी, तो मेरे वालिद ने बाकायदा एक ट्रेन चलवा दी, और जब मैं नजफ पहुंचा हूं तो वहां पर गाड़ी खड़ी हुई थी। यानी इस किस्म का एक तालिब इल्म। अब ये फरमाते हैं कि जाहिर माल तो बहुत था, कहते हैं मैं एक दफ़ा, इनके शागिर्द फरमाते हैं आगे कुचानी, कि मैंने एक दफ़ा गली में देखा आयतुल्लाह उज़्मा इस्फहानी कंपनी को कि गली में वो प्याज उठा रहे हैं, किसी और की नहीं, यानी गिर गई हैं, बिखरी हुई हैं, जैसे थैला फट जाता है उसमें से प्याज उठा रहे हैं, और प्याज उठा के अपने दामन में ऐसे रख रहे हैं, झोली में प्याज उठा रहे हैं और रख रहे हैं, और मुस्कुराते जा रहे हैं प्याज उठाते हुए। शागिर्द ने उनके देखा, वो शागिर्द उनके वसी भी थे बाद में, उन्होंने देखा और आके फौरन प्याज उठाई, और ज़ाहिर है उस ज़माने में जो भी कपड़ा वगैरह था जिसमें बंदी हुई थी, अब इसमें उसमें रख रहे थे। वो कहने लगे, उस्ताद ये तो मुझे समझ में आ गया कि आपकी प्याज गिर गई थी और आप प्याज उठा रहे थे गली में, लेकिन मैं देख रहा था प्याज उठाते में मुस्कुरा रहे थे, वो क्यों मुस्कुरा रहे थे? कहने लगे, वाकया ये है कि जब मैं नजफ में आया था तो कीमती कपड़े पहनता था, और मेरी जो तस्वीरें थीं वो बहुत कीमती थीं जवाहरात की, और एक दफ़ा मैं हरम मौला अली में तस्बीह पढ़ रहा था ज़ियारत से पहले की, और वो जवाहरात की तस्बीह थी, और तस्बीह का धागा टूट गया, तस्बीह का धागा टूटा और जवाहरात फैल गए, मेरी गैरत ने मुझे इजाज़त नहीं दी उन दानों को चुनूं, लेकिन आज मैं प्याज उठाते हुए ज़िल्लत महसूस नहीं कर रहा था, और मुझे वो वक्त याद आ रहा था कि कल हरम में मुझे दाने उठाने में गैरत महसूस हो रही थी जबकि वो जवाहरात के थे, और आज मैं गली में से प्याज उठा रहा हूँ, अल्लाह का शुक्र है मुझे कोई इसमें मुश्किल नहीं हो रही। वो अपनी पूरी जायदाद तबलीगी कामों में इनमें लगा चुके थे, वो आयतुल्लाह उज़्मा खुई के उस्ताद थे, आयतुल्लाह उज़्मा बहजत के उस्ताद थे, आयतुल्लाह उज़्मा अल्लामा तबातबाई के उस्ताद थे, इस ज़माने के तमाम मराजे के जो बड़े मराजे हैं सबके उस्ताद थे आयतुल्लाह इस्फहानी है कंपनी। सलवात पढ़े बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब ये जो हमने जिक्र किया था कि पता चले वो बहुत अजीम हस्ती थे, बहुत अजीम हस्ती थे, इस पर सारे मराजे, इस पर जितने तालिब इल्म में अगर उसूल में आगे जाते हैं तो उनके इल्म के बगैर नहीं जाते, उनके अशआर हैं तो उसमें खुसूसन है हज़रत अली असगर के लिए, और उसमें इन्होंने वही नज़रिया पेश किया है कि जिसको हमने बयान किया है, ना कि हमारा नज़रिया है और उन्होंने बयान किया है, ना उनका नज़रिया है और हमने आपके सामने बयान किया है।
और ये जो उनका नजरिया है ये उनका नहीं है, ये हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का नजरिया है। ये जो हमने बयान किया है कि करबला सिर्फ यजीद का काम ना समझें, ये पिछला है, ये हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का है। लेकिन दिक्कत करनी पड़ती है इसे, इंशाल्लाह की ज़िंदगी रही तो 11-12 मुहर्रम को पढ़ेंगे। जब 11 मुहर्रम को मक्तल से गुजारा गया था उस वक्त हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने एक जुमला कहा था, बे अभी अंता मन फुस्तातुहू बे अभी अंता मन अस्करुहू फी यौमिल इस्नैन नहबा, मैं कुर्बान हो जाऊँ पीर के दिन जिसके लश्कर को मारा गया। जुमे के दिन मारा गया है, हज़रत ज़ैनब हफ्ते के दिन कह रही हैं पीर के दिन मारा गया है। पीर पीर सकीफ़ा था, यानी वहाँ इशारा फरमा रही हैं कि ये जो इमाम हुसैन का कत्ल हुआ है ये पीर के दिन हुआ है। जनाब हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा मोहम्मद हुसैन इस्फ़हानी कंपनी के खुदाबंद तबारक व ताला इनके सदक़े में हमें तौफीक दे कुछ दिन के लिए काम करें, इनके अशार हैं हज़रत अली असगर अलैहिस्सलाम के बारे में। तो ये अशार हमने इस वजह तवज्जो दिलाई कि ये बहुत बड़े मरज तकलीद हैं, इस वक्त के तमाम मराज तकलीद के उस्ताद हैं, इल्मी अदबार से बलंदतरीन मकाम पर फ़ाइज़ थे, अमली अदबार से बलंदतरीन मकाम पर फ़ाइज़ थे, साहिब करामत अफराद में से थे। ये उनके अशार हैं, इसको हमने हाथ में भी इसलिए रखा हुआ था कि भूल ना जाएं। ये फरमाते हैं फमा रमा हो इस रमा हो हुरमला, ये तीर चला है ये नहीं चलाया है उसने, हाँ जबकि चलाया हुरमला ने। फमा रमा हो इस रमा हो हुरमला, ये हुरमला ने ही हुरमला ने तीर नहीं चलाया है जबकि हाँ चलाया हुरमला ही ने। इन्नमा रमा हो मन महदहू लहू, ये तीर उन्होंने चलाया है जिन्होंने इसके लिए जमीन हमवार की थी। सहमुन अता मिन जानिब सकीफा, ये वो तीर है जो सकीफा से चला है। सहमुन अता मिन जानिब सकीफा वक़ौसुहु अला यदिल खलीफा, और जो इसकी कमान है ये खलीफा के हाथ में। कमान क़ौस तीर, तीर चला है सकीफा से, उड़ के नहीं चला। कमान वक़ौसुहु अला यदिल खलीफा, कि जो क़ौस है वो खलीफा के हाथ में, यानी 11 हिजरी को सकीफा से चला है, 61 हिजरी को लगाया आके। क्या मुराद, हवा में उड़ रहा था ना, वहां पर जो अहले बैत के हक को पामाल किया गया, जनाब सैयदा घर का मुहासरा हुआ, उसका नतीजा जनाब अली असगर है, उसका नतीजा है कि हजरत ज़ैनब के ताजियाने पड़े, तमाशे पड़े, बच्चों के अहले हरम की चादरें छीनी। वक़ौस वला यदिल खलीफा वमा असामा सहमहु नहर सबी, और ये जो तीर है ये बच्चे के गले में नहीं लगा है सिर्फ सिर्फ, बल्कि बददीन व मुहज्जत नबी, बल्कि ये लगा है दीन के कलेजे में और रसूल के दिल में। यह है वो मार्फत। अजरकुम अल्लाह, एक वक्त आया कि इमाम हुसैन तन्हा है, निदा बुलंद हो रही है, हल मिन नासिरिन यंसुरना, हल मिन मुगीसिन युगीसुना, हल मिन ज़ाबिन यज़ुब्बु अन हरम रसूलल्लाह। इसमें तीसरी निदा कितनी अजीब और कितनी सख्त है, है कोई हमारी मदद करने वाला, है कोई हमारी नुसरत करने वाला, है कोई हरम रसूलल्लाह का दिफा करने वाला, यानी रसूलल्लाह की बेटियों का दिफा करने वाला कोई है? कहीं से कोई निदा नहीं आती है। बाज़ जगह ज़बान हाल में बयान होता है कि जनाब हज़रत अली असगर ने रोना शुरू किया, जैसे कि हाँ मैं हूँ, हल मिन नासिरिन यंसुरना, हल मिन मुगीसिन युगीसुना, हल मिन ज़ाबिन यसुब्बुन हरम रसूलल्लाह, कोई है जो हरम रसूलल्लाह का दिफा करे? इमाम हुसैन कुछ कुछ देर में आते थे और जनाब ज़ैनब और जनाब उम्मे कुलसूम का अपना दीदार कराते थे। इसी दौरान जब आए तो जनाब हज़रत अली असगर को भी मांगा, और बाज़ जगह बयान हुआ कि उनके गिरिए की आवाज़ हुई तो उनको बुलाया कि मैं इससे भी दोबारा अलविदा कर लूँ। ये वो अली असगर है कि जिसमें अब रोने की भी ताकत नहीं है, भूखा प्यासा। अब एक वक्त आया कि इमाम हुसैन ने इस बच्चे को अपनी अबा के दामन में लिया और अशकिया के पास बढ़ना शुरू किया। अशकिया ये समझे कि अब इमाम हुसैन कुरान लाकर रहम का तकाजा करना चाह रहे हैं। अशकिया गलत समझे कि इमाम हुसैन रहम का तकाजा कर रहे हैं, लेकिन हाँ कुरान नहीं, कुरान नातिक का पोता ला रहे हैं। वो कुरान नातिक कि जिसके खुदमों में फसाहत व बलागत थी, लेकिन इस कुरान नातिक के पोते में तो होंठों को जुम्बिश देने की भी ताकत नहीं है। ये क्या खुतबा देगा? लेकिन हाँ, ये खुतबा देने के बजाय अपने सूखे हुए होंठों पे जबान को फेरेगा या होंठों को जुम्बिश देगा, और इस जुम्बिश को कहा जाता है
कई फैत लज्जा के जब मछली का दम निकल रहा होता है जो आखिर में जिस्म में ताकत नहीं रहती, सिर्फ होंठ हल्का सा खुलता है बंद हो जाता है। हज़रत अली असगर में ताकत नहीं थी, आयतुल्लाह उज़्मा मिर्ज़ा कुम्मी ने जो तवज्जो दी कि इसमें अपने दिफा की ताकत नहीं थी, यानी हज़रत अली असगर उस 6 महीने बच्चे जैसे भी नहीं थे कि जो इधर उधर हो सके। हज़रत अली असगर की गर्दन में हरकत की भी ताकत नहीं थी, अभी आखिरी ताकत थी कि जो फ़कत होंठों में रह गई थी। हज़रत अली असगर खुतबा नहीं दे सकते थे, फ़कत इमाम हुसैन ने फरमाया कि अगर तुम मुझ पर रहम नहीं करते इस बच्चे पर रहम करो, ये बच्चा भूखा प्यासा है। अब जो बच्चे को अपनी अबा से निकाला और दुश्मन के सामने पेश किया हुज्जत को तमाम करने के लिए, तो उमर साद इब्ने अबी वकास ने कहा इख्ता कलाम अल हुसैन, हुसैन के कलाम को मुनकता कर दो। यहां हुसैन के कलाम को मुनकता करने का हुक्म आया, वहां कई लोगों ने सोचा कि हम इस हुक्म का पर अमल करें, लेकिन वो कर ना सके। हुरमुला के जो निशाना लगाने में माहिर अफराद था वो भी इतना हवा से बाख्ता हुआ कि उसने तीर ए शोभा का इंतखाब किया जल्दी में। उस तीर का चलना था कि वो कमान से चला, लेकिन जाके हजरत अली असगर के गुलू मुबारक पे नहीं लगा, पहले वो जाकर रसूल अल्लाह के सीने में लगा, रसूल अल्लाह के कल्ब मुबारक को चीरा, मौला अमीरुल मोमिनीन के कल्ब मुबारक को चीरा, जनाबे सैयदा के कलेजे को चीर के ये तीर निकला और बच्चे के गले में लगा और मकातिल में बयान हुआ वक़ज़ुबहत तिफ्लु मिनल उज़्नि इलल उज़्न, बच्चा बाप की आगोश में ज़बह हो गया इस तीर के जरिए से, इस कान से ज़बह हुआ, उस कान तक ज़बह हो गया और फिर ये तीर निकल के इमाम हुसैन के बाजुए मुबारक में पैमस्त हो गया। जनाब अली असगर का खून भी बह रहा है लेकिन गुलू मुबारक से, इमाम हुसैन का भी खून बह रहा है लेकिन बाजुए मुबारक से। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इमाम हुसैन ने जनाब अली असगर का खून लिया और आसमान की जानिब बुलंद किया, खुदा की कसम एक कतरा भी वापस नहीं आया। यह है वो दमे मजलूम कि या अल्लाह तुझे वास्ता है अली असगर के खून का, कि जहां जहां अली असगर के रोने वाले हैं उन सब की हिफाजत फरमा, जहां जहां पे अली असगर के बाप के दुश्मन हैं उन सब को नीस्त तो नाबूद फरमा। एक वक्त आया कि इमाम हुसैन ने वो खून आसमान की तरफ बुलंद किया, लेकिन वो हुसैन के जो सुबह से असाब और अंसार और जवानों की लाशें उठा रहे हैं, अब उनसे 6 महीने के बच्चे का जनाजा नहीं उठता। कभी आगे बढ़ते हैं इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, कभी पीछे आते हैं रिज़न बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रे इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक वक्त आया कि माँ से बच्चे को छुपा दिया गया, बीबियों ने माजर अली असगर को जलवा नहीं देखने दिया गया। बाज़ जगह बयान हुआ कि खैमे के पीछे इमाम हुसैन गए लेकिन जनाबे ज़ैनब और जनाबे कुलसूम आ गईं कुछ देर के लिए, ये ज़बह शुदा बच्चा जनाबे ज़ैनब की आगोश में है और इमाम हुसैन दो जानू जमीन पे बैठ के तलवार से गढ़ा खोद रहे हैं। या इमाम हुसैन, क्या आप इस बच्चे को दफन कर रहे हैं या सर कटने से बचाना चाहते? लेकिन एक वक्त आया कि जब हुसैन का सर नौ के नेजा पे बुलंद हो गया, शमर ने निदा दी रुको बयोता जालिमीन, इन जालिमों के खैमों को आग लगा दो। फिर जब सरों को गिनना शुरू किया तो अली असगर का भी जनाजा निकाला, सर काट के नौ के नेजा पे बुलंद किया। ऐ मादर अली असगर, या जनाब मादर अली असगर, आपको जनाब ज़ैनब और जनाब उम्मे कुलसूम और इमाम हुसैन अली असगर को दिखा नहीं रहे थे, अब ये नन्ना सा सर नौ के नेजा पे करबला से कूफा और कूफा से शाम आपकी सवारी के साथ साथ होगा।